तो भाइयों ये है हमारा पहला आरसी ट्रक जो मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाया है 1430 रुपये का। तो आ जाओ भाई इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। और वैसे मैंने इसको ट्राई करके देख लिया था, थोड़ा सा चला कर देख लिया था, रेंज चेक कर ली थी, क्योंकि भाई जब भी प्रोडक्ट आ जाता है उसको चला कर देखना होता है, अगर उसमें कोई ख़राबी होती है तो उसे हम चेंज करा सकें इसलिए। तो चलो अब आपके साथ मैं इसे प्रॉपर चलाने वाला हूँ, इसकी लॉन्ग रेंज, हाई रेंज और बाकी इसमें स्पीकर है, इसमें मोड दिए हुए हैं आवाज़ के, वो सारा कुछ अभी हम चेक करेंगे। प्राइस मैंने आपको बता दिया, फ्लिपकार्ट से मैंने मंगवाया है 1430 रुपये का। तो चलो आ जाओ इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ठीक है भाई, सबसे पहले बॉक्स के ऊपर यहाँ पर देखो हैंगजिन कंपनी का ये ट्रक जो बना हुआ है। तो भाई सच में ये वाला जो ट्रक है कमाल का है। तो अभी आपको बस मैं खोल कर दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर देख लो स्टॉप वगैरह, पावर वगैरह, लाइटिंग, वॉइस सारा कुछ दिया हुआ है। और 6+ बच्चों के लिए इन्होंने बस दे रखा है, बाकी वही से हम भी चला सकते हैं। बहुत ही कैंट चीज़ है। तो चलो भाई सबसे पहले इसे खोलते हैं, खोलेंगे यहाँ से और हमारा जो ट्रक है वो बाहर निकलेगा। ये आ चुका है पहले रिमोट और उसके बाद ये आ चुका है हमारा ट्रक। ये मिलती है हमें भाई चार्जिंग केबल, जो बैटरी है वो हमें ट्रक से बाहर निकालनी पड़ेगी, तो उसको बाद में चार्ज लगाया जाएगा। चलो कोई बात नहीं, ये थोड़ा सा एक नेगेटिव पॉइंट है कह सकते हैं। अगर अटैच बैटरी या कह देते हैं इनबिल्ट बैटरी मिल जाती है और साथ में टाइप सी चार्ज मिल जाता तो वो बढ़िया रहता। कहाँ यार, ये ढक्कन खोलेंगे, ये वाला ढक्कन खोलेंगे, स्क्रू खोलेंगे, फिर बैटरी निकलेगी, फिर उसे चार्ज लगाएंगे, तो इस चीज़ में थोड़ी सी दिक्कत रहती है। ठीक है भाई, अभी आप देख सकते हो कुछ ऐसा है ट्रक। जो ट्रक है वो काफ़ी भारी है यार, यानी कि जो मटेरियल बहुत बढ़िया लगा हुआ है। और यहाँ बैक साइड ये वाला ढक्कन खुल जाता है माल निकालने के लिए, और यहाँ पर इसमें एक फंक्शन दिया हुआ है, इसके साथ जो लिफ्ट है वो ऊपर को चली जाती है और जो भी माल हम निकाल सकते हैं आसानी से। कुछ ऐसा इसमें पॉइंट दिया हुआ है। तो ये वाला जो पॉइंट दिया ना, ये जो ढक्कन है कह लो, यहाँ इसको कहते हैं क्या कहते हैं इसको यार, चलो ढक्कन ही कह देता हूँ। इसको क्या कहते हैं मुझे याद नहीं आ रहा, क्या कहते हैं, डाला भी कह देते हैं, हाँ डाला ही कहते हैं। तो ये वाला जो डाला थोड़ा सा ना ऐसे लूज़ है, तो कोई बात नहीं, इसको थोड़ा सा हम एडजस्ट कर लेंगे, थोड़ा बहुत सेटिंग कर लेंगे। कहने का मतलब देखो ये लूज़ है, ऐसे ही उठ जाता है, तो थोड़ा सा सेटिंग करने की जरूरत पड़ी। बाकी यहाँ का जो लेफ्ट वाला जो सिस्टम मुझे बढ़िया लगा ये वाला, और बाकी जब हम इसे चलाएंगे वो देखेंगे। मेरे हिसाब से इसके अंदर हमारा सेल लगाया हुआ है, तो सेट किया हुआ है इसे, और इसके अंदर अभी सेल नहीं डालें, मैंने स्क्रू लगा दिया था, सेल निकाल दिए थे, है ना। तो इसका भी आपको बताऊं, ये 2 बटन है, ये आगे पीछे के लिए, ये लेफ़्ट एंड राइट के लिए। यहाँ पर मेरे हिसाब से इनको मैंने अभी चेक नहीं किया, एक हो सकता है आवाज़ के लिए मेरे हिसाब से, और दूसरा डेमो के लिए हो सकता है ना। तो ये 2 बटन इस प्रकार से ये काम आएंगे। बाकी चलो भाई जल्दी से इसके अंदर हम सेल डाल लेते हैं और इसे चला के देखते हैं। अभी भाई सेल लग चुके हैं और अब लगा देते हैं ढक्कन लगाकर भाई स्क्रू को कस ही दूँगा, और इसके अंदर भाई पक्के सेल लगा देते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है इन्हें निकालने की। तो ठीक है, अभी ढक्कन ओके हो चुका है। और यहाँ से हम पहले आपको कुछ और भी दिखाना था ना। यहाँ पर एलईडी जलती है मेरे हिसाब से, जो बल्ब है आगे वो जलते हैं, और अंदर देख सकते हो एक ड्राइवर भी बैठा है, एक सीट खाली है, इसके अंदर मैं बैठ जाऊँगा। मजाक कर रहा हूँ, अच्छा मजाक कर लेता हूँ। चलो भाई अभी इसका बटन ऑन कर देते हैं। तो ठीक है, ये ऑन हो चुका है मेरे हिसाब से। यार इसके अंदर जो बैटरी है उसको अटैच किया है मैंने या ऐसे ही रख दिया, वो मुझे अभी चेक करना है। बाकी सब कुछ ओके है। अभी इसे मैं खोलता हूँ, तो नहीं भाई अभी इसका भी भाई ऐसे ही मैंने ना इसे खोलकर ऐसे इसके अंदर ही रख दिया था। तो चलो जल्दी से इसको भी अटैच कर देते हैं। मुझे लगा ही था यार, मुझे लगा था शायद मैंने इसको फ्री करके रखा है, तो यही प्रॉब्लम रहती है बस ऐसे सेट करने की। तो अभी देखना इसे सेट करने में कितना टाइम वेस्ट होने वाला है। ऐसे सेल लगाया और ये लगा दिया ढक्कन, काफ़ी टाइट लग रहा है। चलो जल्दी से स्क्रू को कस देते हैं, ऐसे ही टाइट कर देते हैं इससे। ठीक है भाई, और एक बार बंद करके इसे ऑन कर देता हूँ। क्या यार, यस। तो ठीक है भाई, अभी आप देख सकते हो। अभी स्पीकर कहाँ है इसका, स्पीकर इसके अंदर यहाँ पर होगा भाई स्पीकर। अभी आप आवाज़ सुन रहे हो। ओके, अभी इस बटन को दबाते हैं फिर से। ओह, तो ये वाली आवाज़ भाई सच में बहुत बढ़िया है। एक बार और।
ठीक है भाई, जो इसके अंदर साउंड है काफ़ी कमाल की साउंड है। अभी एक बार फिर से दबाता हूँ, ठीक है, अभी हॉर्न चला और बंद हो गया ना। अभी फिर से, ठीक है भाई, अभी हमारा ट्रक ऑन हो गया। अब ये वाली साउंड है, फिर ये वाली साउंड है और यहाँ पर आवाज़ बंद हो जाती है। तो ठीक है भाई, अभी इसके अंदर जो साउंड है वो 3-4 प्रकार की दी हुई है। और ये वाले जो टायर हैं ये फ्री है। बस ये वाले टायर जो है ना भाई इसकी ग्रिप बनाने के लिए दिए हुए हैं, ताकि अगर कोई ऐसी कोई खड्डा वगैरह आ जाता है वहाँ पर भी ये बढ़िया से स्ट्रगल कर पाएगा। तो हम देख लेंगे भाई, इसके साथ ऑफ रोडिंग करेंगे तब हम देखेंगे। चलो सबसे पहले इसके साथ करते हैं ऑन रोडिंग, लॉन्ग रेंज और हाई स्पीड। ये 3 चीज़ें सबसे पहले इसकी चेक करते हैं। चलो आ जाओ भाई, इसकी अभी लॉन्ग रेंज और हाई स्पीड चेक करते हैं। तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कहाँ तक ये जा पाएगा। तो ये आ रहा है सीधा दीवार की तरफ और यहाँ पर जाकर भाई ये रुक चुका है। मेरे हिसाब से अभी यहाँ से लेकर उस ट्रक तक जो लंबाई होगी तकरीबन 30 फुट, यानी कि भाई 30 फुट तक ही इसकी रेंज है। उसके बाद ये काम करना छोड़ देता है। तो चलो अभी इसके पास चलते हैं। तो यहाँ से भी आप चेक कर लो, अभी ये यहाँ से चलना शुरू कर दिया इसने। तो 30 फुट तक इसकी कनेक्टिविटी जो है वो बहुत बढ़िया है। और अभी आप देख सकते हो भाई, इसको देखो, इसकी जो स्पीड है कितनी हाई स्पीड है भाई, देखो कितनी स्पीड के साथ ये चल रहा है। तो इसकी स्पीड से भाई मैं बहुत खुश हूँ, यानी कि कमाल किया। और भाई इसकी टर्निंग देखो, अभी यहाँ पे टर्न करता हूँ उसे, तो आप देख सकते हो इसकी जो टर्निंग है कितनी अच्छी है। अभी दूसरी तरफ करवाता हूँ, तो ये देखो बड़ा मस्त भाई टर्न होता है। और भाई जो इसकी स्पीड है वो मुझे बहुत मस्त लगी। अभी बैक साइड से आएगा यहाँ से, ओह एक्सीडेंट हो जाना था। तो ठीक है भाई, आप अभी आप अगर आप चेक करोगे, देखो अभी जो बीच में टायर दिए हुए हैं ना वो भी, ओह भाई पलट गया। तो चलो भाई, अब हमारा ट्रक ऑफ रोडिंग करने के लिए तैयार हो चुका है। तो यहाँ मिट्टी के ऊपर हम चलाएंगे और छोटे छोटे खड्डों के ऊपर से भी ये निकलेगा। अभी चेक करेंगे। तो चलो आ जाओ फिर अभी चेक करते हैं। तो इसकी भाई स्पीड जो है काफ़ी अच्छी खासी है और छोटे मोटे खड्डों से भाई आसानी से निकल रहा है ये। और यहाँ से हम कट ले लेते हैं। तो ओ भाई ये निकल, अभी थोड़ा बैक लेते हैं आगे। तो भाई ये फंस चुका है, अभी बैक फिर से आगे। तो भाई टायर छोटे होने के कारण ये फंस चुका है, तो आगे उठा कर देते हैं। तो फिर से भगाते हैं इसे। ओ भाई स्लिप कैसे निकालता है ये। तो ठीक है, अभी आगे भाई मिट्टी आने वाली है, फिर से ये यहाँ पर फंस गया। तो अभी यहाँ पर रख लेते हैं। तो मेरे हिसाब से भाई ये ऑफ रोडिंग नहीं कर पाएगा, छोटे मोटे खड्डों से निकल जाएगा, पर ऑफ रोडिंग करना इसके लिए सही नहीं रहेगा। चलो अभी इसको लॉन्ग भगाते हैं मिट्टी के ऊपर ही ऐसे। तो ओ भाई पलटी लगी इसकी, तो सीधा हो गया ये। अभी यहाँ पर रख लेता हूँ मैं ऐसे। तो यहाँ से भगाते हैं, अभी देखते हैं क्या ये चल पाएगा। तो अभी तो ये अच्छा, ओ भाई फिर से फंस गया ये। तो ठीक है भाई, ये ऑफ रोडिंग नहीं कर पाएगा और प्लेन जगह पर ये चलेगा। और प्लेन जगह पर जो इसकी परफॉर्मेंस है वो बहुत बढ़िया है। तो ठीक है भाई, वीडियो को एंड करने का टाइम हो चुका है। ये वाला जो ट्रक है ना ये सच में कमाल का है। और इसकी यहाँ ओ चल गया, अभी बंद कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो इसकी लेफ्ट उठती है ना, और लेफ्ट उठाकर जब इनसे भगाते हैं तो ये और मस्त लगता है। तो ये सच में भाई जो ये ट्रक है ना ये कमाल का है। पर ये भाई ऑन रोडिंग के लिए है, ऑफ रोडिंग के लिए नहीं है। वो आपको मैंने चेक करवा दिया। और बाकी इसके साथ क्या क्या काम हमें लेना है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और भाई चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। नेक्स्ट वीडियो में कोई ट्रक या कार लेकर आऊँगा, उसको भी हम भगाएंगे, खूब चलाएंगे। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।